शर्मा जी के छोरा ने देख, रात को 12-12 बजे तक पढ़ते हैं, है ना, और सुबह 5 बजे उठ जाते हैं। और तू है कि सुबह की 12 बजे तक कंबल ओढ़ के सो के पड़े रहता है। यार सुबह 4 बजे मैं भी आज उठ फटूंगा। एक काम करो, तो अलार्म भर दे। यार अगर वो अलार्म को बजे तो एक काम करो, 4-5 और अलार्म भर दे, एक साथ भाज ही जाएगा। चल यार अब सो जाऊं सा, अब सुबह 4 बजे उठाऊंगा और फटांगा। नेक्स्ट मॉर्निंग। सुनो जुबानी सुनो मुझे प्यार